बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंडियन कुजीन यूट्यूब चैनल। आप कहते होंगे कि बड़े अरसे से बाद ये आ रही हैं, बस कुछ घर के इश्यूज़ वगैरह हैं जिसकी वजह से मैं वीडियो जल्द से जल्द अपलोड नहीं कर सकती, लेकिन इंशाल्लाह अब कोशिश करूँगी कि बहुत जल्दी आपके पास वीडियोज़ लेकर आऊँ। तो आज मैं कोई खाना नहीं बनाऊंगी, कोई कुछ नहीं, हम कुकिंग करेंगे। एक सादा सा रेमेडी है, वो है कहवा। मतलब अब जैसे मौसम शुरू हो रहा है, सर्दियों का चेंजिंग आ रही है, तो इसमें गला ख़राब, खांसी, नज़ला ज़ुकाम और ये आजकल वबा फैली हुई है डायरिया की बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में, ख़ासकर ये पंजाब वाली साइड पे ये सैलाब की वजह से क्या कहते हैं बहुत सारी बीमारियां फैली हुई हैं। इसका आसान और बेहतरीन तरीका ये है कि हम घर में ही अपने आप को महफूज करें और घर के मतलब कुछ टोटके वगैरह इस्तेमाल करके तो हम अपने आप को बचा सकते हैं। तो आज मैं जो कहवा बनाना बता रही हूँ उसके अंदर बहुत ही आसान और सस्ती सी चीज़ें डलती हैं, वो घर में भी मौजूद हैं आपके, और वो ये हैं। सबसे पहले मैंने 2 चुटकी ये सूखा धनिया लिया, सिर्फ 2 चुटकी लेना है आपने, क्योंकि सूखा धनिया की तासीर जो होती है वो ठंडी होती है। तो 1 मोटी इलायची ली है मैंने, 2 चुटकी ही सौंफ ली है मैंने, और ये दालचीनी के 2 छोटे टुकड़े लिए हैं। ये आपके पास अवेल है तो क्या कहते हैं आप डाल सकते हैं, अगर नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। और ये मैंने 2 चुटकी सफ़ेद ज़ीरा लिया है और 1 सब्ज़ इलायची ली है, और ये मैंने 1 गिलास पानी का लिया है। पानी 1 गिलास में तकरीबन 1.5 कप पानी जाता है, हमें 1.5 कप की ज़रूरत होगी, क्योंकि हमने इसको हल्के आग पर पकाना है और इतना पकने देना है कि वो 1 कप रह जाए। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये पैन ले लिया, इसके अंदर अब मैं ये वाला पानी डालूँगी 1 गिलास, और साथ ही मैं चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी वो अंदर ऐड कर दूँगी। अगर आप इसको विदाउट शुगर मतलब यूज़ करें तो बहुत ही बेटर है, अगर नहीं पी सकते तो आप थोड़ी सी शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके अंदर शुगर नहीं ऐड करूँगी। हाँ, ये हो सकता है कि आपके पास अगर शहद है तो वो थोड़ा सा 1 चम्मच शहद डालकर अगर पी लें, तो कहते हैं ना कि सोने पे सुहागा वाली बात, वो ये बात हो जाती है। तो आप इसके अंदर शहद डालकर पिएँ तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट भी बहुत अच्छा होगा। तो शहद जो मेरे पास इस वक्त अवेल नहीं है तो इसलिए मैं इसको स्किप कर रही हूँ, और मैं शुगर भी ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि हम लोग इतनी ज़्यादा शुगर नहीं लेते, वैसे भी इस्तेमाल में नहीं लाते। तो अब ये देखें हल्का हल्का ये पकने लग पड़ा है। अब मैं तकरीबन इसको 10 मिनट हल्की बिल्कुल हल्की आग पर मैं इसको पकाऊंगी। अभी इसको बॉईल नहीं आया, ये देखें अब इस पानी के अंदर बबल्स बनने लग पड़े हैं, यानी ये बॉईल आने वाला है इसको। अब इसका गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे, मीडियम पे यानी ले आएंगे। ये देखें गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है। अब पानी जब बॉईल हो जाएगा तो बिल्कुल दम वाली आग पर पकने देंगे। ये देखें बॉईल आने लग पड़ा है। अब इसको हम 10 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखें, हमें आपको फ्लेम भी दिखा देती हूँ, बिल्कुल इतना सा होना चाहिए। तो हम इसको 10 मिनट पकने देंगे, 10 मिनट के बाद आपको दिखाऊंगी। 10 मिनट हो गए हैं और मेरा पानी भी बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखें इसका कलर ऐसा है, बिल्कुल आप देख लें। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मैं इसको कप के अंदर छान लूँगी।
तो व्यूअर्स ये देखें मेरा मज़ेदार सा कहवा, इसको बड़े बच्चे जवान सब पी सकते हैं और इजीली पी सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल इसमें कोई कड़वाहट नहीं होती। बच्चों के लिए ये है कि आप इसके अंदर शुगर ऐड करके उनको दे दें तो बहुत ही टेस्टफुल उनको लगेगा। तो क्या कहते हैं, ये आप दिन में 3 से 4 दफ़ा घर में बनाकर पिएं तो आप हर बीमारी से महफूज रह सकते हैं। ख़ासकर पेट और गले की ख़राबी की जो वजूहात होती हैं वो यही है कि हम आजकल ये सैलाब बहुत ज़्यादा आया हुआ था और फिर इससे पहले डायरिया बहुत फैला हुआ था, तो हम ये चीज़ें जो हैं घर में जो बनाते हैं इनके ऊपर तवज्जो नहीं देते, डॉक्टरों की तरफ भागते हैं कि भाई हम दवाई ले आएँ और ये कर लें, हम मेडिसिन खा लें। तो ये बात नहीं है। ये कहवा बहुत ही अच्छी चीज़ है। छोटे बच्चों को भी, आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, 6-7 माह के बच्चों को भी बना के दे सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। तो नई रेसिपी लेकर दोबारा आपके पास आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।